दोस्तों, उम्र बढ़ने के साथ साथ घुटनों में होने वाला दर्द काफी तकलीफदेह होता चला जाता है। ये पीड़ित व्यक्ति का उठना बैठना भी मुश्किल कर देता है। ऐसे में लोग तरह तरह की दवाइयों का सेवन करते हैं और डॉक्टर को भी दिखाते हैं, जिससे इस बीमारी से तत्काल आराम तो मिल जाता है, लेकिन जोड़ों में दर्द और सूजन का जड़ से इलाज नहीं हो पाता। कई बार तो उम्र बढ़ने के साथ साथ जोड़ों की ग्रीस खत्म हो जाती है, जिससे जोड़ आपस में टकराने लगते हैं और रोजमर्रा के कामों को भी ये प्रभावित करते हैं। जोड़ों के दर्द से पीड़ित व्यक्ति इतना परेशान हो जाता है कि वो एलोपैथिक दवाइयों के साथ साथ इसे ठीक करने के लिए देसी इलाज का भी सहारा लेता है। आपने देखा होगा कि हमारी दादी नानी के पास हर तरह की बीमारियों का इलाज होता था और ये काम भी काफी जल्दी करता था। इसीलिए हम आपको आज के इस वीडियो में जोड़ों में दर्द और सूजन को दूर करने के लिए कुछ देसी इलाज बताएंगे। तो चलिए जल्दी से जानते हैं वो इलाज कौन से हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जीरे की। घुटनों में दर्द का सबसे बड़ा कारण शरीर का अधिक भार होना भी होता है, इसीलिए ऐसे लोगों को रोजाना जीरे का पानी पीना चाहिए। ये आयरन से भरपूर होता है और ये आपके ब्लड शुगर को भी कंट्रोल रखता है। साथ ही इसे वजन कम करने के लिए भी जाना जाता है। अगर आपका वजन कम रहेगा तो घुटनों पर शरीर का भार भी कम पड़ेगा, जिससे दर्द में जल्दी आराम मिलेगा। दूसरा है मेथी दाना। घुटनों में दर्द के इलाज के लिए मेथी दाना, सौंठ और हल्दी को बराबर मात्रा में तवे या कढ़ाई में भून लें। इसके बाद इस भुने हुए मसाले को अच्छी तरह से पीसकर इसका चूर्ण बना लें और रोजाना सुबह शाम गर्म पानी के साथ इस चूर्ण का इस्तेमाल करें। आधा चम्मच रोजाना इस चूर्ण का सुबह शाम इस्तेमाल करने से जल्दी आराम मिलेगा। इसके बाद है मालिश। कई बार जब घुटनों में अधिक दर्द होने लगता है तब हम किसी भी तरह के घरेलू इलाज को करने में असमर्थ होते हैं। ऐसे में हमें इंस्टेंट आराम वाला उपाय करना चाहिए। इसलिए 50 ग्राम लहसुन, 25 ग्राम अजवाइन और 10 ग्राम लौंग सरसों के तेल में अच्छी तरह से पकाकर और ठंडा करने के बाद इस तेल से घुटनों की मालिश करें। 1 घंटे में करीब 2 से 3 बार मालिश करें। ऐसा करने से जल्दी आराम मिलेगा। गर्म तासीर वाली चीजें खाएं। घुटनों की समस्या से परेशान व्यक्ति को खाने में दालचीनी, जीरा, हल्दी और अदरक आदि का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि गर्म तासीर वाली इन चीजों का सेवन करने से घुटनों में दर्द और जोड़ों में सूजन की समस्या कम होती है। इसके बाद है एलोवेरा। घुटनों के दर्द या चोट लगने पर एलोवेरा काफी फायदेमंद साबित होता है। इस स्थिति में एलोवेरा के गूदे को छीलकर उसे हल्दी के साथ थोड़ा गर्म कर लें और उसके बाद दर्द या चोट वाली जगह पर इसे बांध दें। ऐसा करने से आपको जल्दी से जल्दी आराम मिल जाएगा। इसके अलावा रोजाना थोड़ा सा एलोवेरा जेल आप इस्तेमाल कर सकते हैं खाने के लिए। रोजाना सुबह थोड़ा सा एलोवेरा छीलकर आप इसे पानी के साथ निगल सकते हैं। ये बेहद ही फायदेमंद औषधि है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी। ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आपको आने वाले नए वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें।